दोस्तों, बरसात के दिनों में आपने गौर किया होगा कि बिजली चमकने के कुछ देर बाद वो कड़कती है। दरअसल बिजली का चमकना और कड़कना साथ साथ ही होता है। तो फिर हम क्यों बिजली को पहले देखते हैं फिर सुनते हैं? देखिए, देखने का मतलब होता है लाइट की रेज का हमारे आंखों तक पहुंचना, और सुनने का मतलब होता है साउंड वेव का हमारे कानों तक पहुंचना। देखिए, जैसा कि हमें पता है कि लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, और लाइट लगभग 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से हम तक पहुंचती है। पर साउंड वेव के पास इतनी स्पीड नहीं होती। ये हवा में लगभग 350 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ट्रेवल करता है। साउंड की स्पीड धीमी होने के कारण हम लोग बिजली के चमकने के कुछ देर बाद ही उसके कड़कने की आवाज़ सुनते हैं।